whatever the law of blasphemy is not applicable on non-Muslims. Is not applicable on Jews and Christians and other non-Muslims, minorities. It is just to be dealt with Muslims. That I was never a consultant or advisor to General Ziaul Haq, the president who made the law of blasphemy in the 80s. I had never been a member of his cabinet. I was never a member of the parliament in his days. He invited me, offered me to be federal minister for 3 times. I refused, and I never joined his dictatorial rule. And the way he was formulating the Sharia law, I was totally against it. And this law needs a lot of reforms and amendments. And I do not support this law as it is being practiced in Pakistan. I am against all this practice. And any law which can be misused against the minorities, against the Christian girls or people or the weaker sections, I have been opposing these kind of laws and procedures. I will oppose. And if any injustice is done to that Christian girl, I would be the first person to go to Pakistan to fight for her right and to save her life. I oppose any kind of law which is unjust law. Another question about minorities, because apparently Christians in particular are very worried in Pakistan these days. Yeah. Do you support capital punishment for insulting the Prophet? This law, the capital punishment for insulting the Prophet, this is common not only for Prophet Muhammad. The same is law for Jesus Christ in Pakistan, and same is for Moses and all prophets and messengers. Same is for Torah and Bible and Quran. I want to save them, to bring back to normal life, and I want to create a atmosphere of tolerance, mutual understanding, a culture of dialogue, and tolerating the religions. All religions and culture may live together in a peaceful atmosphere, and the human dignity and the values of all religions may be respected, and the freedom of expression should be given to everybody, and difference of religion and culture should be respected, human rights should be respected, democracy should be respected. तो मैं इसलिए तादीस-ए नेमत के तौर पर बताना चाहता हूं कि यह कानून तहफ्फुज़-ए हुर्मत-ए रिसालत का, नामूस-ए रिसालत का 295C, ये जो कानून बना इस मुल्क में, मैं रिकॉर्ड पर लाना चाहता हूं कि यह किसकी कोशिश से बना था यह कानून. यह कानून बनवाया ही मैंने था. यह बात मैं इब्तदान तहदीस-ए नेमत के तौर पर कहना चाहता हूं, इसमें के कई उलमाए कराम ऐसे हैं, हमारे अहबाब, हमसे मोहब्बत करने वाले मिनहाजुल कुरान उलमा काउंसिल से मुंसलिक कई असातिज़ा, कई तलबा, जिनको आज से 25-26 साल पहले की बाज तारीखी वाकयात का जो पाकिस्तान में हुए, उनका बहुत ज्यादा इदराक, बहुत ज्यादा यादाश्त नहीं है, जो बहुत जवान है. यानी अगर 25-26 साल पुरानी बात मैं कर रहा हूं, तो कई ऐसे उम्रसीदा लोगों को इल्म है. हमारी निस्बत ये इल्जाम गुस्ताखी रसूल का या गुस्ताखान रसूल की हिमायत करने का, ये लगाना मेरा ख्याल है इस सदी का इससे बड़ा झूठ और तोहमत और बोहतान और कज़ब कोई नहीं होगा. मैं स्टैंड ये ले रहा था और यही कानून बनवाया. मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि जो भी गुस्ताखी रसूल का मुर्तकिब हो, मुसलमान हो या गैर मुस्लिम, मर्द हो या औरत, मुसलमान हो, यहूदी हो, ईसाई हो, हिंदू हो, कोई हो, या मर्द हो या औरत हो, जो गुस्ताखी रसूल का मुर्तकिब हो, उसकी सजा कत्ल है. दूसरी बात, मैंने ये मौकिफ ली थी कि उसे जो हर मुर्तद के लिए तौबा की इजाजत है, इस्तेताबत होगी, मगर गुस्ताख रसूल से तौबा का नहीं पूछा जाएगा, उसको सरे स्टेट अवे कत्ल कर दिया जाएगा. एक शख्स लड़ रहा है हुर्मत रसूल की अजमत के लिए, नामूस रसूल के लिए, ताकि गुस्ताखी के सारे रास्ते और सब इम्कानात बंद हो जाएं, और जो जुबान खोले, मुसलमान हो या यहूदी हो या ईसाई हो या काफिर हो या मोमिन हो या मर्द हो या औरत हो, उसे कुत्ते की तरह सजा मौत दे दी जाए.
फिर ये हुआ, मैं पूरा वाक्य आपको बता लूं, 1985 में जब 18 घंटे के दलायल मेरे मुकम्मल हो गए, तो उस वक्त जनरल ज़ियाउल्लाह की हुकूमत थी और शूरा थी, तो 1986 हो गया, 87 चलता रहा ये अरसा। उन्होंने ये फाइल, तो कुछ लोग जनरल ज़ियाउल्लाह को मिले जो उनकी शूरा में थे, उन्होंने कहा कि ये फैसला हो गया है, अदालत ने लिख लिया फैसला, मेरे दलायल हो गए हैं बड़े मबसूत, और अनकरीब अदालत फैसला सुनाने वाली है, तो अदालत के फैसले से कानून बनेगा तो आपको कोई नहीं जाएगा क्रेडिट। उन्होंने कहा चूंकि आप हुदूद ऑर्डिनेंस जारी कर रहे हैं और कर चुके हैं या कर रहे हैं, तो हुदूद में आप खुद शामिल कर लें, और बतौर ऑर्डिनेंस एज एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, पार्लियामेंट की तरफ से इसको जारी कर दें, तो क्रेडिट आपको चला जाएगा कि आपने दीन की खिदमत की है। तो बजाय इसके कि यह फैसला अदालत से अनाउंस हो, आप अनाउंस कर दें पार्लियामेंट की तरफ से। तो तब जनरल ज़ियाउल्लाह साहब ने अदालत को ऑर्डर भेजे कि पूरी फाइल और फैसला मुझे भेज दिया जाए। उन्होंने मंगवा लिया और जो फैसला लिखा था उसे एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बना दिया, और इस तरह यह कानून बना पार्लियामेंट के जरिए। तो बताना यह चाहता हूं कि यह तहफ़्फ़ुज़ हुर्मत रिसालत और नामूस रिसालत का कानून जो तौहीन रिसालत के बाब में 295C, ये सिर्फ और सिर्फ आपके इस खादिम और आपके भाई के जरिए अल्लाह ने बनवाया है, इसमें किसी और का कंट्रीब्यूशन नहीं है।